राम भाई सारे भाइयों का स्वागत है थारा आज एक और नई वीडियो में। तो थंबनेल देख कर आपने पता लग गया होगा किस चीज़ की वीडियो है। तो ओडे जानना है घरे देखेंगे एक बारी पहले ना और फिर टोचन करेंगे। तो अपने साथ आज कोई नहीं कल ले जाना पड़ेगा। ओडी मिलेंगे भाई जा रहे हैं गाड़ी लेकर। देखो वीडियो में मिलते हैं आगे जाकर। चैनल ने सब्सक्राइब जरूर करेंगे। गाड़ी दुआ दी भाई छोरे ने जो आ गया भाई वो ट्रैक्टर ऊपर ले रहे हो करेगा कोई बात नहीं। फिर मोचन गाल जी ने चिलड़ा कड़ा इसका। अरे डलिया ना उड़े ना साइड में। अरे ट्रैक्टर आवा कोई दिक्कत नहीं है। पब्लिक कितनी लिया है था हम अपनी गिल लाया पब्लिक के लाग रहा है। ओ दूर दूर तो देखियो नूंगा राग नूंगा पर राग कच्चे में होता है। क्यों रहा है जाडा चढ़ रहा रे और बढ़िया भाई जाडा चढ़ रहा रे सचिन नहीं आया सिंगल सिंगल बादल वीडियो में
पिछों रही है भाई के लेके ना पिछों मतलब अंदर रही है वीडियो बनेगी ना पिछों अंदर रही है तो ऊपर लेकर नहीं आ जा तू चाक लेकर नहीं आ जा बीच में ले अरे जड़ जा कैमरा मंत्री फाटी वो बाहर तो कन्या बढ़ के जरा पीछे भाई कोई दिक्कत नहीं अरे भाई अरे जरा आगे था अरे कैमरा अरे पटार से था थोड़े वो कट जी मनंदी देख उतर गए यो अरे यो बैठे ना भाई कोई नहीं
ਉਹ ਮਨਾ ਨਹੀਂ लिए माड़ा तो नहीं हो ओ भाई माड़ा तो नहीं हो